हेलो फ्रेंड्स, आई एम विकी प्लम्बर फ्रॉम पठानकोट। अज जो कि नवा बाथरूम तैयार किया उसकी वीडियो तुहानूं दिखा रहे हैं, जिहदे विच डिवाइडर सिस्टम लग्या 2-in-1 स्पोर्ट विद शावर। ये साडा वाशिंग एरिया तुसीं देख सकते हो। ये बिल्कुल ओपोजिट साढ़े गीजर पॉइंट है। इस जगह से साड़ी टावल सर्फ आएगी। ये पूरे दे विच वाशिंग एरिया के गिलास लगना जो कि हाले पेंडिंग है। ये साडा टेबल टॉप कंसील्ड। मिरर के उपर लाइट लगनी पेंडिंग है। ये जो कि बॉटल टैप लगाया। इस बाथरूम शीट जो कि बिल्कुल सिंपल है, 1 पीस लगाया है। इस बाथरूम की जो कि डिजाइनिंग है यह भी आप खुद की है। जे तुहानूं बाथरूम पसंद आया हो लाइक तो शेयर जरूर करियो। विकी प्लम्बर फ्रॉम पठानकोट। कॉन्टैक्ट नंबर 9780967007। थैंक यू सो मच।